जय जगन्नाथ केते सुंदर पाग है। यहाँ हूँ कालीर पाग काली अक्टोबर 11 बहुत सुंदर थिला। सनी भी थिला। खरा प्रबल थिला 26 डिग्री टेम्परेचर थिला। बहुत गरम होता। तो आमर जो छोट गार्डन टे मोर अच्छी ताको जाइकरी क्लीन अप करियार थिला। कहीं आम थैंक्स वीकेंड चली पूर्व सब गार्डन क्लीन अप करा जाए। तो गार्डन क्लीन करके आम आसीगलु। आसिक आज सका उठिला बेलू पूरा ये पाग चेंज पूरा -5 थिला। तो तापर वर्षा चली वर्षा चल सब मु बगीचा को क्लीन अप टे करदी मो फूल जगह काटदेली कहीं अधिक ठंडा हेले ये 12टा घंटे बेलू पाखापाखि स्नोफॉल स्टार्ट हो गला। स्नोफॉल में टिके टिके होता चलिए मात्र टेम्परेचर आसिक -2 3 तार फील्स लाइक -8। तो ये टाइप वर्षा को यदि ये ठंडा रही स्नोफॉल हो जाए। तो स्नोफॉल रे धीरे धीरे घंटे 2टा बेलू टिके प्रबल जोरे है। 4टा 5टा बेलू प्रबल मात्रा स्नोफॉल छात उपर सब केमती स्नो पूरा भर्ती पड़ी। तो वेदरटा ये पूरा अनप्रेडिक्टेबल केते चेंज केते कौन हुए।